एक स्नीज 100 माइल्स पर आवर स्पीड से ट्रैवल कर सकता है और USME 100,000 जर्म्स होते हैं। यह हाईवे पेकास से भी तेज होता है। स्नीजिंग एक नेचुरल रिफ्लेक्स है जो नेज़ल इरिटेंट्स को बॉडी से बाहर निकलने के लिए होती है। स्नीज को रोकना डेंजरस हो सकता है क्योंकि प्रेशर बैकफ्लो हो सकता है। कवरिंग माउथ वाइल स्नीजिंग इन्फेक्शन स्प्रेड को प्रिवेंट करता है।